हाँ आ जाओ। गोश्त भी है, फिश है, ये भी गोश्त है। और ये ना इसके अंदर डबो के ना ये फिर इसमें पक जाते हैं, फिर खाना होता है। अब मेरे फिश पक रही है, गोश्त भी पक रही है। और ये डिफरेंट फ्लेवर है, थोड़ा स्पाइसी। ओह इसमें भी चीज़ें डाली हुई है, पक रही है, सही है। और बाकी इसके साथ में ये स्पाइसेस वगैरह होते हैं मुख्तलिफ। ये भाई मैं हाई विलो में आया हूँ। आ जाओ आ जाओ। हाल मिठा हाल